Morning students, this is Kirti Sharma, your English teacher from Takshila Model Senior Secondary School. Students, today is 22nd May 2020. This lecture is for class 6th. Students, today I am going to teach you prepositions. Students, you have to open page number 51 of your grammar book. Students, as you all know that we have already discussed five parts of speech: noun, pronoun, verb, adjective and adverbs. Now I'm going to teach you sixth part of speech, that is what? Preposition. So let's understand what is a preposition. A preposition is a word usually placed before a noun or pronoun to show its relationship with other words in a sentence. Is it clear? Preposition. Pre matlab pehle, position means it is telling the position or the place. So preposition are the words which shows or which tell us the relationship of a noun or pronoun with other words in a sentence. Koi bhi word jo ki hame किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ सेंटेंस के और वर्ड्स के साथ उसका रिलेशनशिप जो शो करता है उसको हम क्या कहते हैं, व्हाट वी कॉल दैट? प्रेपोजिशन. लेट्स अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल. द डॉग रेन आफ्टर द कैट. हियर आफ्टर इज अ प्रेपोजिशन. व्हाई द डॉग रेन? इफ आई रिमूव दिस वर्ड द डॉग रेन द कैट, it is not making any sense. So the dog ran after the cat. Cat is what here? Cat is a noun. Cat yahan par kya hai? Noun hai. So the word after is showing the relationship of a noun with other words in a sentence. One more thing, prepositions are always placed before a noun or a pronoun. So the cat is what here? The cat is a noun here, and after is a preposition. So preposition here is placed before the noun. The crow sat on the branch of a tree. Crow kahan par baitha hai? Tree ki jo branch hai us par baitha hai. So on is what here? On ek preposition hai yahan, because ye yahan par नाउन के आगे यूज हुआ है और उसकी पोजीशन को भी बता रहा है कि क्रो कहां बैठा है. क्रो एक ट्री की ब्रांच के ऊपर बैठा है. इट रेन्ड हैवीली थ्रू आउट द डे, कि पूरे दिन बहुत तेज बारिश हुई. तो थ्रू आउट इज व्हाट हियर? थ्रू आउट इज अ प्रेपोजिशन हियर. सो इन ऑल दीज सेंटेंसेस द वर्ड आफ्टर, ऑन, थ्रू आउट, ऑल दीज वर्ड्स आर showing the relationship of noun or pronoun with other words in a sentence. Now we will try to understand different types of pronouns. Sorry, prepositions. So here is what, here is the classification of prepositions or different forms of preposition we use in a sentence. We use simple preposition, we use compound preposition, or we use phrasal preposition. Now let's understand what is simple preposition. Simple prepositions are those prepositions which are used in the form of only one word. Un prepositions ko jinko ki hum ek word mein hi use karte hain unko simple preposition kehte hain. Jaise an, ought, at, by, till, these all are what? These all are simple preposition. For example, he lives at Connaught Place in Delhi. He lives at Connaught Place in Delhi. So in this sentence we have used at and in. He will complete his work till evening. So evening is what? So till is what? Till is preposition. Now compound preposition. Compound means it is made of टू वर्ड, जो कि दो वर्ड से मिलकर बनती है उसको हम कहते हैं कंपाउंड प्रेपोजिशन. दी
आर फॉर्म्ड विद नाउन एडजेक्टिव एंड एडवर्ब्स. ये जो प्रेपोजिशंस होती हैं ये एडजेक्टिव नाउन और एडवर्ब से मिलकर बनती हैं. फॉर एग्जांपल अक्रॉस विदाउट विद इन. देयर इज अ लॉन्ग ब्रिज अक्रॉस द रिवर. देयर इज अ लॉन्ग ब्रिज अक्रॉस द रिवर. सो हियर इज व्हाट अक्रॉस इज. व्हाट अक्रॉस इज प्रेपोजिशन. नेक्स्ट इज विदाउट. देयर कैन बी नो लाइफ विदाउट वॉटर. कि पानी के बिना कोई लाइफ नहीं हो सकती. तो विदाउट इट इज कंपाउंड. इट इज विद प्लस आउट विदाउट. सो हेयर आर टू वर्ड्स. दैट इज राइट. इट इज वॉट कंपाउंड प्रेपोजिशन. नेक्स्ट इज विद इन. एग्जामिनी हैव टू फिनिश देयर टेस्ट विद इन 3 hours. विद एंड इन अगेन दिस इज वॉट कंपाउंड प्रेपोजिशन. लास्ट वन इज फ्रेजल प्रेपोजिशन. फ्रेजल मीन्स ग्रुप ऑफ वर्ड. फ्रेज इज वॉट इज इट इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड. समटाइम्स इट हैज मीनिंग और समटाइम्स इट हैज नो मीनिंग. सो ग्रुप ऑफ वर्ड एक्टिंग एज प्रेपोजिशन इज नोन एज फ्रेजल प्रेपोजिशन. इन केस ऑफ और आउट ऑफ. फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ अ फायर यू शुड साउंड द फायर अलार्म. इन केस ऑफ दिस इज वॉट इट इज अ फ्रेज. नेक्स्ट इज आउट ऑफ. आउट ऑफ इग्नोरेंस पीपल एंड अप ब्रेकिंग रूल्स. इन दिस सेंटेंस द वर्ड आउट ऑफ इज अ फ्रेजल प्रेपोजिशन. ऑन द बेसिस ऑफ रिलेशनशिप दे एक्सप्रेस वी डिवाइड प्रेपोजिशंस इनटू सिक्स पार्ट्स. फर्स्ट वन प्रेपोजिशंस ऑफ टाइम. सेकंड प्रेपोजिशंस ऑफ प्लेस. थर्ड प्रेपोजिशंस ऑफ डायरेक्शन. फोर्थ प्रेपोजिशंस ऑफ एजेंसी. फिफ्थ प्रेपोजिशंस ऑफ मैनर. एंड सिक्स्थ प्रेपोजिशंस ऑफ रीजंस एंड पर्पस. लेट्स अंडरस्टैंड ऑल दीज टर्म्स वन बाय वन इन डिटेल. नाउ फर्स्ट प्रेपोजिशन इज प्रेपोजिशन ऑफ टाइम. प्रेपोजिशन ऑफ टाइम इंडिकेट्स द टाइम और द ड्यूरेशन. सो दीज आर द प्रेपोजिशन विच रिलेट टू टाइम. प्रेपोजिशंस ऑफ टाइम वी यूज द प्रेपोजिशन लाइक इन एट ऑन फॉर until, during, after, by, before, and since. Now, where we use on? We use on for the days of the week, like for Sunday, Monday, Tuesday. For the parts of the days of the week, like Sunday morning, Monday afternoon, what we use? We use on. With certain dates, we use on. For example, the wedding is on 1st July. The wedding is on 1st July means certain date. Or for the special days, we use what? We use on for all these things. Now, where we use in? In कहाँ पर हम use करते हैं? We use in for the months, seasons, and for the year. For example, we visited London in July in spring in 2019. Another use of in is for the time of a day like morning, evening, afternoon. We use in. For the period of time we also use in. For example, she learned to drive in 3 weeks. She learned to drive in 3 weeks. Time period is there. So what we use? We use in. Longer period of time we also use in. The play is set in the middle ages. Now
until. Now where we use during. During is used the known period of time. किसके साथ यूज होता है ड्यूरिंग? नॉन पीरियड ऑफ टाइम के साथ ड्यूरिंग यूज होता है, या ड्यूरेशन ऑफ एन एक्शन. किसी काम को जो हम कर रहे हैं उसकी जो ड्यूरेशन है उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, उसके लिए हम ड्यूरिंग का यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई मेट हिम ड्यूरिंग माई टाइम इन लंडन. आई मेट हिम ड्यूरिंग माई टाइम इन लंडन. तो ये क्या है? नॉन टाइम पीरियड है. तो जो नॉन टाइम पीरियड होता है उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? ड्यूरिंग. आफ्टर एंड बिफोर. आफ्टर एंड बिफोर इंडिकेट द अर्लियर और लेटर देन अ सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम. कि कोई भी काम हुआ है किसी टाइम पर, वो सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम को या तो पहले या बाद में इंडिकेट करता है. सो लेट्स अंडरस्टैंड दीज एग्जाम्पल्स. ही वॉज बॉर्न ऑन Tuesday. It is the preposition here on. Name of the day of a week. Tuesday क्या है? एक week का day है, उसके लिए हमने क्या use किया? On. I like to read in the afternoons. Time में week. किसी भी day का जो certain time होता है उसके लिए हम क्या use करते हैं? In. What did you do at the weekend? For weekend what we use? At. I met him during my time in London as discussed earlier. During किसके लिए use होता है? Known time period के लिए we use during. Karan went for a run before breakfast. कि जो भी time है उसके पहले जो भी हम use करते हैं वो कि वो ब्रेकफास्ट से पहले जाता है. कब जाता है रन के लिए? ब्रेकफास्ट से पहले. सो करण वेंट फॉर अ रन बिफोर ब्रेकफास्ट. दैट इज व्हाई बिफोर इन दिस सेंटेंस इज व्हाट प्रेपोजिशन ऑफ टाइम. नाउ प्रेपोजिशंस ऑफ प्लेस. दीज आर द प्रेपोजिशंस व्हिच रिलेट टू प्लेस और पोजीशन. मींस the prepositions that give us information about location, about place, and about position of a noun or a pronoun in relationship of something else. कि ये जो preposition है वो हमें किसी भी word की position तो बताती है, लेकिन किस sense में बताती है? Place के sense में. कैसे? For example, कौन कौन से होते हैं प्रपोजिशन ऑफ प्लेस? इन, एट, ऑन, अबव, अंडर, बिटवीन, बिहाइंड. ये जो सारे प्रपोजिशन होते हैं, दीज आर ऑल आर प्रपोजिशन ऑफ प्लेस. नाउ व्हाट इंडिकेट्स इन. इन हम कहां यूज करते हैं? वी यूज इन टू शो द लोकेशन ऑफ अ थिंग इनसाइड अ लिमिटेड एरिया. इन हम कहां यूज करते हैं? किसी भी थिंग की हम लोकेशन तो बताते हैं, लेकिन किस कहां पर बताते हैं? इनसाइड अ लिमिटेड एरिया. फॉर एग्जांपल, द पेंस आर इन द ड्रॉअर. पेंस कहां पर है? ड्रॉअर में है. तो ये क्या बता रहा है? किसी भी थिंग की लोकेशन तो बता रहा है, लेकिन एक किसी भी चीज के अंदर बता रहा है. कैसे? पेन कहां पर है? ड्रॉअर के अंदर है. तो हम कहां यूज करते हैं इनको? जहां पर की लोकेशन जो बताई जाती है वो इनसाइड अ लिमिटेड एरिया जो बताई जाती है, या फिर एनक्लोज्ड प्लेस पर बताई जाती है. नाउ वेयर वी यूज एट. प्रेपोजिशंस लाइक दिस मींस एट वी यूज टू इंडिकेट अ स्पेसिफिक प्लेस, लोकेशन और पोजीशन. कहीं भी जो स्पेसिफिक लोकेशन और पोजीशन होती है उसके लिए वी यूज एट. फॉर एग्जाम्पल, समवन इज एट द डोर. स्पेसिफिक लोकेशन है डोर की. समवन इज एट वेयर? एट द डोर. सो एट इज व्हाट प्रपोजिशन हियर. नाउ वेयर वी यूज ऑन. वी यूज ऑन टू शो व्हाट पोजिशन ऑन अ हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सरफेस. पोजिशन ऑन स्ट्रीट और रोड. Positions like left or right. For
नाउ अवर्ब, अवर्ब हम कहाँ यूज करते हैं? वी यूज अवर्ब फॉर हायर लेवल देन समथिंग, किसी भी जो लेवल है उस लेवल से थोड़ा सा जो ऊपर होगा उसके लिए हम अवर्ब यूज करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, आई एंजॉय वॉचिंग प्लेन्स फ्लाई अवर्ब मी, सरफेस हो गया, यानी कि यहां से थोड़ा सा जो ऊपर है किसी सरफेस के, हायर देन समथिंग वी यूज अवर्ब. द वुमेन इज अंडर ट्री, अंडर हम कहां यूज करते हैं? जहां पर कि बिलो समथिंग, किसी भी चीज के जो नीचे होता है उसके लिए हम यूज करते हैं अंडर. सो इन ऑल दिस सेंटेंसेस, इन, एट, ऑन, अवर्ब एंड अंडर, ऑल आर prepositions of place. Now prepositions of direction. This preposition gives information about direction or movement of person or thing. This preposition gives us information about the direction. कि कोई भी person या कोई भी thing है वो किस direction में है या किस उसका movement किस तरफ है. For example, to, towards, through, into, these all are what? Prepositions of direction. Now where we use to? We use to for the specific destination. किसी भी जब हमारे destination जो है specifically हम mention करते हैं किसी sentence में, in that case we use to. For example, I am traveling to Madrid tomorrow. Specific destination है कि मैं कल कहाँ जा रहा हूँ, कि मैं कल मैड्रिड जा रहा हूं, तो स्पेसिफिक डेस्टिनेशन हो गई. तो जहां कहीं भी स्पेसिफिक डेस्टिनेशन इज गिवन वी यूज टू. नाउ वेयर वी यूज टुवर्ड्स, टुवर्ड्स इज यूज फॉर द स्पेसिफिक डायरेक्शन. स्पेसिफिक डायरेक्शन के लिए हम टुवर्ड्स यूज करते हैं. लेट्स अंडरस्टैंड, विभु किक्ड द बॉल टुवर्ड्स द गोल, डायरेक्शन है कि बॉल को किधर किक किया गया, बॉल को गोल की तरफ किक किया गया, इसीलिए यहाँ पर टुवर्ड्स क्या दिखा रहा है, इट इज शोइंग द डायरेक्शन और स्पेसिफिक डायरेक्शन. थ्रू, थ्रू शोज अस द एंटायर स्पेस और फ्रॉम वन एंड टू अनदर एंड. फॉर एग्जाम्पल, ही कट थ्रू द वायर. अब ऐसा तो नहीं होगा वायर को हाफ कट किया है, वायर को पूरा ही कट किया, मींस वन एंड टू अनदर एंड. सो थ्रू इज व्हाट हियर, इट इज प्रपोजिशंस ऑफ डायरेक्शन. लास्ट, इनटू, इट शोज व्हाट, इनटू फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड. पॉल जंप इनटू द वाटर, पानी के अंदर जंप किया, तो इनटू इज व्हाट हियर, इनटू इज द प्रपोजिशंस ऑफ डायरेक्शन. नाउ prepositions of agency or prepositions of agent. Agent means something is done by someone or by with the help of something also, which relate to the agent of an action. कि कोई भी जो action हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है, we use prepositions of agency. These category of preposition include the word by, with, with the help of. The soldier killed the enemy with gun. What is the agent or what is the agency here? Gun. कि soldier ने enemy को किससे मारा? Gun से मारा. So with is what? A preposition of agency. This book was torn off by a small kid. किसने इस बुक को टर्न ऑफ किया? स्मॉल किड ने. सो एजेंसी इज व्हाट हियर, एजेंट इज व्हाट हियर, स्मॉल किड. थर्ड सेंटेंस, वी कुड क्लाइम द हाई माउंटेन विद द हेल्प ऑफ अ रोप. व्हाट इज द एजेंसी हियर? रोप. किसकी हेल्प से हम हाई माउंटेन को क्लाइम कर सकते हैं? विद द हेल्प ऑफ अ रोप. सो इन दीज सेंटेंसेस विद, by and with the help of, all these words are playing the role of a agency. That is why these all are prepositions of agency or agent. The next preposition
हॉल विदाउट परमिशन, कि हॉल के अंदर कोई भी नहीं आ सकता, किसके क्यों नहीं आ सकता, विदाउट परमिशन नहीं आ सकता. सो दिस इज व्हाट, दिस इज प्रेपोजिशन ऑफ मैनर. द लास्ट टाइप ऑफ प्रेपोजिशन इज प्रेपोजिशंस ऑफ रीजन. दीज रिलेट सम रीजन, कॉज और पर्पस. दिस कैटेगरी इंक्लूड द प्रेपोजिशंस लाइक टू, फॉर, बिकॉज ऑफ एंड ड्यू टू. लेट्स अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल्स. माय फादर हैज गॉन टू अ मीटिंग ऑफ डिप्लोमेट्स. पहले हमने डिस्कस किया था कि टू व्हाट डिस्क्राइब्स टू, टू जो है वो स्पेसिफिक डायरेक्शन बताता है, बट समटाइम्स टू जो है वो रीजन भी बताता है. माय फादर हैज गॉन टू अ मीटिंग ऑफ डिप्लोमेट. मेरे फादर गए हैं लेकिन क्यों, मीटिंग के लिए गए हैं. सो टू इज हियर प्रेपोजिशन ऑफ रीजन और पर्पस. यू सफर बिकॉज ऑफ योर एक्शन. अनदर एग्जाम्पल ऑफ प्रेपोजिशन ऑफ रीजन इज बिकॉज ऑफ, कि यू सफर, क्यों सफर किया, बिकॉज ऑफ योर एक्शन, अपने एक्शन की वजह से. सो दिस इज रीजन. रचना परचेज द टाई फॉर हर ब्रदर. रचना ने टाई परचेज की किसके लिए, अपने ब्रदर के लिए, यानी कि पर्पस इज देयर. सो इन दीज सेंटेंसेस टू, बिकॉज ऑफ एंड फॉर, ऑल आर शोइंग द पर्पस और शोइंग द रिलेशन, शोइंग द रीजन ऑफ हैपनिंग. सो दैट इज व्हाई ऑल दीज आर प्रपोजिशंस ऑफ रीजंस. आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल द प्रपोजिशंस नाइसली. सो नाउ ट्राई टू सॉल्व द एक्सरसाइज व्हिच इज गिवन इन योर बुक, पेज नंबर 53. स्टूडेंट्स, इन योर बुक देयर इज वन एक्सरसाइज. इन दिस एक्सरसाइज देयर इज अ वेब चार्ट इन व्हिच टू फ्रेंड्स आर देयर. सो नाउ कंप्लीट द गिवन पैसेज विद द फ्रेजल प्रपोजिशंस सप्लाइड इन द वेब चार्ट. ये जो वेब चार्ट में जो प्रपोजिशंस दिए हैं इनको आपको फिल करना है इस पैराग्राफ में. राम एंड श्याम आर द बेस्ट ऑफ फ्रेंड्स डैश बीइंग वेरी डिफरेंट इन स्पाइट ऑफ. राम और श्याम, श्याम जो है बेस्ट फ्रेंड है, लाइक क्यों है, बीइंग वेरी डिफरेंट इन स्पाइट ऑफ बीइंग वेरी डिफरेंट, कि एक दूसरे से बिल्कुल अलग होने के बावजूद भी ये डिफरेंट हैं. दे आर टुगेदर बिकॉज ऑफ द डीप लव एंड एडमायरेशन दे हैव फॉर ईच अदर. विच प्रपोजिशन वील यूज है, बिकॉज ऑफ. दे कैन डू एनीथिंग डैश देयर फ्रेंडशिप. वो कुछ भी कर सकते हैं किसके लिए, अपनी फ्रेंडशिप के लिए. तो फॉर द सेक ऑफ यहां पर आएगा. वन डे राम वॉन अ प्राइज बाय डिंट ऑफ एन अमेजिंग डांस परफॉर्मेंस. किसके लिए, अमेजिंग डांस परफॉर्मेंस के लिए. फिफ्थ डैश श्याम द परफॉर्मेंस वॉज सुपरलेटिव अकॉर्डिंग टू श्याम. किसके अनुसार, श्याम के अनुसार परफॉर्मेंस जो थी वो बहुत ही अच्छी थी. परफॉर्मिंग इन फ्रंट ऑफ अ लार्ज ऑडियंस इज इन इटसेल्फ एन अचीवमेंट. एंड श्याम्स जॉय न्यू नो बाउंड व्हेन द रिजल्ट वेंट इन फेवर ऑफ हिज फ्रेंड. नेक्स्ट प्रपोजिशन इन फेवर ऑफ. He expressed his happiness by means of a huge party to celebrate the win. So, इस तरीके से हम ये जो सारा वेब चार्ट में प्रपोजिशन दी गई हैं, उनको हम यहाँ पर यूज करेंगे.